अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, तो कैसे हो आप सब लोग। मुझे उम्मीद है कि आप सब लोग ठीक होंगे। दोस्तों आज बहुत दिनों के बाद आपके लिए मैं वीडियो लेकर आया हूँ कि हमने जो पेड़ अपने बगीचे के पेड़ और होगोरोमो के पेड़ लेकर आए थे, उन लोगों ने अल्हम्दुलिल्लाह अंडे दे दिए हैं। और मैं बहुत खुश हूँ ये देख कर के। मैंने इतनी इनकी भी वो क्या कहते हैं ज़्यादा केयर नहीं की थी माशाल्लाह, फिर भी मैंने इनको जो ख़राब थी वो सोफों को दी बहुत अच्छी दी थी और टाइमिंग बहुत कम दी थी। तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरे जो पेड़ थे वो अभी तो सीज़न शुरू हुआ है, बहुत अच्छे पेड़ थे। तो उन लोगों ने जल्दी अपनी क्रॉसिंग करके अपने अंडे दे दिए हैं। तो आप ये जानकर बहुत खुश होंगे, तो मुझे तो बहुत खुशी हुई है क्योंकि मेरी जो कॉलोनी है आगे बढ़ेगी माशाल्लाह। जैसे इन लोगों ने बजरी के पेड़ ने माशाल्लाह 11 कॉलोनी में सारों में से मेरा 7 पेड़ ने अंडे दिए हैं। मैंने उनसे देखे थे। और वो हमारा जो होगोरोमो का पेड़ था उसने भी अंडे दिए। तो हम वीडियो शुरू करने से पहले हम लोगों को पहले थोड़ा डाल दें क्योंकि ये कल शाम से मैंने इनको दाना डाला हुआ है। अभी हम इनको पहले दाना डालते हैं, फिर मैं इनकी प्रोग्रेस दिखाऊँगा आपको बजीज की और होगोरोमो की और हमारे जो पेड़ है उसके भी। तो दोस्तों अभी हम इनको दाना डालते हैं माशाल्लाह। सब इन लोगों को दाना डाल दिया। अभी हम इनकी प्रोग्रेस देखेंगे माशाल्लाह कि इन लोगों ने अंडे कितने कितने दिए हैं। और जो हमारा होगोरोमो का पेड़ था जिसके कुछ भाई ने गारंटी दी थी कि बच्चे और अंडे जो है फर्टाइल मसलन ज़्यादा उम्र का पेड़ नहीं, मैंने फुल टीवी साइज दिया था। तो अभी जो उसका फीमेल और मेल जो है अंदर गया हुआ है, तो अब हम इनकी प्रोग्रेस देखते हैं, फिर बाद में दूसरे बर्ड भी देखते हैं। तो दोस्तों अभी हम चलते हैं क्योंकि हमारे पेड़ थे होगोरोमो, उसने जो अंडे दिए हैं अभी देखते हैं माशाल्लाह। यार पिंजरा बहुत छोटा है यार, मैं अभी इनको खोलता हूँ ऊपर से, शायद खुल जाए क्योंकि बहुत देर हो गई यार यहाँ से खोला। यहीं से चलते हैं यार, बहुत ऊपर बहुत मुश्किल से यार यहाँ पहुँचा।
मोबाइल तो हमारा देखे, मैं लाइट चलाता हूँ मोबाइल। देखे माशाल्लाह होगोरोमो की फीमेल है और उसने माशाल्लाह 3 अंडे निकाले हुए हैं। और ये पेड़ है। अभी हम दूसरे प्रोग्रेस की तरफ चलते हैं क्योंकि इनको ज़्यादा तंग नहीं करना चाहिए, बच्चे निकलने वाले हैं। ये ना हो यार ये कि अंडे ज़ाया कर दे, क्योंकि इनको ज़्यादा तंग करे तो ये डिस्टर्ब होते हैं और अंडे नीचे फेंक देते हैं, पता नहीं किसी वजह से। मगर हमारी जो पहला गुजा है उसमें देखते हैं कि जो फीमेल है वाइट कलर की, इसके साथ यार कोई पेड़ नहीं लगा हुआ, मतलब मेल नहीं लगा हुआ, फिर भी इसने अंडे दिए और अंडों पर बैठी हुई है। देखें माशाल्लाह, माशाल्लाह इसने मेरा ख्याल 3 या 4 अंडे दिए हुए हैं। अभी हमें इसको डिस्टर्ब नहीं करते क्योंकि यार बर्ड को जो ना ज़्यादा तंग नहीं करना चाहिए। ये भी खाली है, ये सारे आल बर्ड यार लगे हुए हैं, मगर इन लोगों ने 1-2 दिन में अंडे देने हैं क्योंकि इनकी जो होती है ना जल्दी बड़ी हुई है। मैं इसको क्या कहते हैं यार, ये भी खाली है। ये देखे बॉक्स में, ये भी अंडों के लिए तैयार है। कोई वो भी जोड़े लगे हुए हैं ना, इसके अंदर भी है। ये उड़ के ये भी अंडों के लिए तैयार है। अभी सारे बर्ड ने सीजन शुरू है, अभी कुछ नहीं है। तो अभी मैं इनको सारे अंडों के लिए तैयार है। मैं ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं कर रहा हूँ क्योंकि यार सीज़न शुरू हुआ है और मैंने पैसे भी बहुत खर्च किए हैं, तो फ़ायदा तो होना चाहिए कुछ। ये देखे ना मादी अंदर चल गई, वो देखे बॉक्स में हार्ट वाल बर्ड जो है ना कुछ में जाते हैं। देखिए माशाल्लाह ये जो वाइट कलर की फीमेल है ना, इसमें अंडे दिए हुए हैं। ये उड़ कर गई है, पता नहीं ये मेल है यार, इसका पता नहीं कौन सा वाला मेल है। मगर मैंने इतने दिन हो गए इसके साथ कोई मेल नहीं देखा, फिर भी इसने अंडे दिए हुए हैं माशाल्लाह और अच्छी तरह उस पर बैठी हुई है। देखिए क्रॉसिंग करने यार अंडे ना फेंक दें क्योंकि कॉलोनी में अक्सर ऐसा होता है ना, एक मादी के जो होते हैं ना, एक वो कुछ पसंद गया होता है और दूसरे उसमें ना डिस्टर्ब करते हैं, वह उसके अंडे फेंक देते हैं, पता नहीं किस वजह से यार। मगर मैंने इनके जो पहले कुछ लगाए थे वो स्टिक दिख रही होगी आपको, उसके ऊपर लगाए हुए थे क्योंकि पहले ना वो जो नीचे कुचा लगा हुआ है ना उसमें अंडे थे। इन लोगों ने ना एक मादी को ना वो फीमेल में दिखाता हूँ, वो साइड पर बैठी हुई येलो कलर की एंड पर, उसको मारा यार। तो उसके माशाल्लाह 5 अंडे थे, तो वो उसके साथ लड़ाई करी, उन लोगों ने झगड़ा किया और उसके अंडे जो थे बाहर फेंक दिए। उस फीमेल ने, वो स्लेटी कलर की फ़ीमेल थी, उसने फेंके थे। तो मैंने यार सोचा, मैंने कहा यार ये काम भी ठीक है, हम इनके बॉक्स और कुछ जो है ना ऊपर वाली सतह पर लगाते हैं। देखिए अभी सारे आर्ट वाल जो कुछ है ना सिलेक्ट कर दिए उन लोगों ने माशाल्लाह। वो पेड़ येलो कलर का बहुत अच्छा है, मैं भी वो आपको जूम करके दिखाता हूँ। वो देखें, ये देखें हमारी पेड़ जो बाहर आ गया है। हमारी फीमेल जो है रेड है इसकी और जो मेल है वो ब्लैक है इसका है, और पेड़ बहुत अच्छा है। जिसको बाहर आने दें, हम इनको डिस्टर्ब नहीं करते क्योंकि मैंने आगे इनको डिस्टर्ब कर दिया, क्योंकि जो जानवर होता है ना इसको ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं करना चाहिए। अभी बाहर आ गया, अभी दाना डाला है ना, तो अभी ये दाना खाएगी। तो अभी हम बाहर की तरफ चलते हैं, बाहर की तरफ से वीडियो बनाते हैं। ओके ज़्यादा हम यहाँ बैठ गए यार। मेरे लव बर्ड जो थे ना, उन लोगों ने भी अंडे दिए हैं, मगर मैंने चेक नहीं किया, ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं करना चाहिए। ये देखें, ये फीमेल देखें, इनकी क्रॉसिंग की वीडियो है मेरे पास, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। ये देखें क्रॉसिंग कर रहे हैं। तो ऑल बर्ड मेरा जो है ना क्रॉसिंग कर चुके हैं, पता नहीं अंडे क्यों नहीं है यार। इंशाल्लाह इस हफ्ते या अगले हफ्ते तक अंडे आ जाएंगे इनके भी। और ये तो इस मंथ के अंदर ब्रीड करेंगे ना। ये फीमेल जो है ना ये एक पर आई हुई है इंशाल्लाह फुल जो कि है ना।
माशाल्लाह हमारा ये पेयर है ना, ये लव बर्ड का। चलो हो जाओ यार, जो पता नहीं क्या सीन है यार, मैं भी देखता हूँ। ये देखो, तो दरअसल धूप पड़ रही है ना, उसकी वजह से नज़र नहीं आ रहा। वो पेयर नीचे उनका जो कुछ जेबर बैठा हुआ है वो भी लगा हुआ है। तो हम जल्द ही अगली वीडियो में मैं आपको अपनी बजरी की जो ब्रीडिंग प्रोग्रेस है वो आपको इंशाल्लाह बताऊँगा, क्योंकि इस वक्त इन लोगों ने अंडे नहीं दिए यार, अगले हफ्ते इंशाल्लाह निकल आएंगे। और जो मेरे होगोरोमो का पेयर है उस वक्त तक इनके जो बच्चे निकल आएंगे, और वो बच्चे की जो ट्रेनिंग होगी वो पता नहीं किस तरह की होगी, बहुत प्यारे होंगे। तो हम इनकी कॉलोनी जो है इस बॉक्स में लगाएंगे, क्योंकि मैंने इधर जो है ना, इधर वाले जो शेड बनवा लिया है माशाल्लाह। इधर बाहर से है ना इधर तक आएगा वो, तो जहाँ जितना लंबा ये है ना 6 फुट वहाँ तक आएगा। तो उधर हम अपने राह और दूसरे लव बर्ड रखेंगे। तो हम इनकी कॉलोनी इधर लगाएंगे, क्योंकि ये बहुत अच्छे पेड़ हैं। वो सादे जो बजरी से होते हैं ना कोई भी नहीं लेता, क्योंकि ये जो है ना, चलो कोई मेहमान है या अपने कोई रिश्तेदार उनको देने पड़ जाते हैं, अच्छे लगते हैं, ठीक है ना। होगोरोमो का पेड़ तो इंशाल्लाह इनके बजरी जो चीज़ जल्दी इस मंथ के एंड तक निकल आएंगे इंशाल्लाह। तो दोस्तों आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो ओके, अल्लाह।